Good morning, dear students and concerned teacher. I am Smita Patel from TPS High School, Bandpali. Welcome you all to this live virtual class from our Sundargarh district. Dear students, before going to the topic, I want to say something. Why you all are coming to school, or why your parents are sending you to the school? Dear students, they are sending you so that you can learn new technology, new knowledge, new ideas, so that you will be capable in the future to do various things, and also you can cope with the society and your surroundings. Dear students, tomananku parents mane kahi ki school ko pathau chanti kahi ki na tumhe mane knowledge gain kari paribo, different skills sikhi paribo, jota ki tumku help karibo future re society re kono kariba pai bhalo habare society sahito adjust kariba pai. Because in the future you have to do so many work in different offices, and also you have to deal with in bank, in post office, also different types of office you have to face, and in that you have to apply your knowledge which you have learned in your schools or colleges. So dear students, you have to learn properly. Now let's go to the topic. In part 1 of Missile Man of India, we have learned so many things, like about Abdul Kalam's family and his ancestors, and also about his favorite science teacher. What is his name? His name is Siva Subramanyam Iyer. And also we learned so many educational institutions where he went to learn so many things. Yes or no? So today we will learn about part 2 of the chapter, the Missile Man of India. So let's go to the smart board. So dear students, today we will learn about Abdul Kalam's career. We will start from career of Abdul Kalam. See, these are the pictures of Abdul Kalam's different institution where he worked. First he joined Hindustan Aeronautics Limited. This is the picture of Hindustan Aeronautics Limited, where he started as a trainee, and this is where it is. It is in Bangalore, and now it is named as Bengaluru. Now after that he joined DRDO, District Research Development Organization. Tapre se kothi join kartile first se hal re jaharo. फुल फॉर्म होची हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड रे एज ए ट्रेनी जॉइन करथले तापरे से जाईथले कोठी की डीआरडीओ को तापरे पुणी से ट्रांसफर होईथले इसरो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन एटी को तापरे जॉइन करथले पुणी से पुणी अगेन बैक करथले कोठी की डीआरडीओ को एउडा पिक्चर तांका इंस्टीट्यूशन मान करो. नेक्स्ट वी विल read our paragraph. Kalam began his career as a trainee at the Hindustan Aeronautics Limited, jota ki full form of HAL, in Bangalore, now called it is as Bengaluru. Then he joined the Defense Research Development Organization, DRDO. DRDO ro full form kono Defense Research Development Organization, as a scientist. In 1969 he was transferred to the Indian Space Research Organization, ISRO, where he worked as the project director of India's first satellite launch vehicle, SLV-3. The purpose of SLV-3 was to develop the technology to launch satellite. It was under Dr. Kalam's direct guidance and supervision that the first Rohini satellite was successfully launched into the orbit in 1980. Dear students, mu starting ru kouchi line by line ehi chapter ro sabu line, pratiti line important ate. So you have to learn every line carefully. Kalam began his career, tankar jo career se start karthile as a trainee, kouti start karthile at the Hindustan Aeronautics Limited, hal re se start karthile jota ki kouti achi Bangalore re ebong taku तार बर्तमान नुआ नाम कौन बेंगलुरु तापरे से कौन कले देन ही जॉइंड द डिफेंस रिसर्च
डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन डीआरडीओ को पुनी से तापरे जॉइन करथिले एज ए साइंटिस्ट साइंटिस्ट हिसाब से जॉइन करथिले इन 1969 यू हैव टू रिमेंबर दिस ईयर इन 1969 ही वाज ट्रांसफर्ड टू द इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसरो रो फुल फॉर्म अटे नाइ से पुनी ट्रांसफर होथले ट्रांसफर हेथले कोठी की इसरो को वे ही वर्क एज द प्रोजेक्ट डायरेक्टर ऑफ इंडिया'स फर्स्ट सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल SLV-3 तापरे से थी प्रोजेक्ट डायरेक्टर हिसाब रे काम करथले इट वाज अंडर डॉक्टर कलाम्स डायरेक्ट सुपर गाइडेंस एंड सुपरविजन दैट द फर्स्ट रोहिणी सैटेलाइट तांकर सुपरविजन रे ही कौन फर्स्ट रोहिणी सैटेलाइट अमर लॉन्च कराई थला सक्सेसफुली पुनी सेटा सक्सेसफुल मध्ये होई थला केबे ना 1980 रे मने रहला ना समर आउ गोटे कथा तुम जो एहाकु इजीली मन रखिबा पई तुम एमती फ्लो चार्ट हिसाब रे भी पढ़ी पार लेखी पार सो दैट यू कैन रिमेम्बर इजीली करियर ऑफ डॉक्टर कलाम ओके मु डिवाइड कर दी से कोठी फर्स्ट से कोठी हाल रे एज ट्रेनी एठी हमें लेखी पार एमती हाल देखरी तुम एठी फुल फॉर्म मध्य लेखी पार तापर एज ए ट्रेनी जॉइन करथले तापर जेतेबेले तुम एग्जाम टाइम रे तुम क्विक रिविजन मध्य सेटा करि पारिबो नहीं हाल रे से ट्रेनिंग हिसाब रे जॉइन करथले तापरे से डीआरडीओ रे साइंटिस्ट हिसाब रे जॉइन करथले 1969 रे इसरो रे प्रोजेक्ट डायरेक्टर हेथले नै SLV-3 अमर लॉन्च करथला अंडर हिज गाइडेंस रोहिणी सैटेलाइट वाज लॉन्च्ड इनटू द ऑर्बिट तापरे एटा हेथला नेक्स्ट अमर कोन से इसरो टू पुणी जाइथले कोडी डीआरडीओ को जाइथले जोटी से प्रोजेक्ट हेड हिसाब रे हमर काम करथिले तापरे सेठी हमर कोन पृथ्वी त्रिशूल या विषय रे मु नेक्स्ट रे कहिबी पृथ्वी त्रिशूल आकाश एंड नाग एगुडा को से सक्सेसफुली लॉन्च करथिले तापरे देखो इन 1998 चीफ ऑफ डीआरडीओ हेथिले जोटी के पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट हेथिला नेक्स्ट से अपॉइंटेड एज चीफ साइंटिस्ट एडवाइजर टू द पीएम एंड सेक्रेटरी ऑफ डीआरडीओ एटा कराइतला तापरे लास्ट रे से कोन 2002 रे इलेक्टेड हेतले एज ए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एटा होजी तांकर करियर रो फ्लो चार्ट हिसाब रे कराइची एगुडा को तुमको इजीली मने रखिबा पई हेल्प करिवो हैला देखो तापरे हमने कोन जानिबा इवेंट्स दैट मेड डॉक्टर कलाम एज द मिसाइल मैन ऑफ इंडिया जो जो इवेंट तांको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया रो आख्या देथिला सेगुडा विषय रे हमें पढ़िबा दे आफ्टर स्पेंडिंग 19 फ्रूटफुल इयर्स केते वर्ष से काम करथले 19 वर्ष फ्रूटफुल हिसाब रे काम करबा परे इन द इसरो कलाम रिटर्न टू द डीआरडीओ टू द हेड ऑफ कंट्रीज इंटीग्रेटेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम जहार फुल कहा तार शॉर्ट फॉर्म होची IGMDP नहीं इंटीग्रेटेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम Here he took a leading role in the development of India's missiles and nuclear weapons program. एठी से जेतेबेले जॉइन करले तापरे से मिसाइल्स अमर इंडिया रो मिसाइल्स रो डेवलपमेंट पाई एवं न्यूक्लियर वेपन वस्त्र मानकर डेवलपमेंट पाई से काम करथले. The program was very successful and led to the development of 4 missiles. से प्रोग्राम ता जो से काम करथले सेथिरे से सक्सेसफुल हेतले आउ सेटा कहार डेवलपमेंट रे सेटा हेल्प करथला 4 मिसाइल्स एडा मने रखिबो चारटी मिसाइल से उडे कर नाम कोन पृथ्वी त्रिशूल आकाश एंड नाग द सक्सेस ऑफ द प्रोग्राम मेड हिम एक्सट्रीमली पॉपुलर इन द कंट्री तापरे हियर आफ्टर ही वाज पॉपुलरली कॉल्ड द मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहार सक्सेस परे पृथ्वी त्रिशूल आकाश और नाग रो जो सक्सेसफुली से कौन करथिले लॉन्च कला परे तांकु अमर मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भाबरे आख्या दिया गला एटी शब्द अर्थ गुडा दिया जाई छी नहीं एगुडा को तमे नोट डाउन भी करि पारो एवं तमे लेखि भी पारो लॉन्च टू स्टार्ट एन एक्टिविटी हला कोनसी अमे तमे जानिथबो देखिथबो केमति अमर लॉन्च करा जाय सैटेलाइट एंड ऑब्जेक्ट इन स्पेस नहीं स्पेस रे जो
आमर छोड़ा जाए यूज फॉर कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट पाई सैटेलाइट छोड़ा ही थे तापरे रोहिणी द नेम गिवन टू ए सीरीज ऑफ सैटेलाइट लॉन्च बाय द इसरो द रोहिणी सीरीज कंसिस्टेड ऑफ फोर सैटेलाइट लॉन्च बाय द एसएलवी ऑफ ऑल द फोर थ्री वेर सक्सेसफुल ऑर्बिट कोटा ए देखो ए जो जो सर्कुलर पाथ दे से कौन घूरी बुलू से पाथ को कौन कह जाए ऑर्बिट कह जाए द कर्व्ड पाथ ऑफ ए सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट और स्पेस क्राफ्ट राउंड ए स्टार प्लैनेट और मून एस्पेशली ए पीरियोडिक एलिप्टिकल रिवॉल्यूशन द अर्थ ऑर्बिट अराउंड द सन जो घूर्णन करा कह जाए तुम ऑर्बिट जो पाथ देकर एवं इवेंट्स दैट मेड डॉक्टर कलाम एज द मिसाइल मैन ऑफ इंडिया को इवेंट मिसाइल मैन ऑफ इंडिया आख्या दबारे हेल्प करथला जे सक्सेसफुली कोन को सब ये करथले एठी पिक्चर दिहाई छी पृथ्वी मिसाइल देन त्रिशूल यू कैन सी हियर एंड आल्सो नाग आउ आकाश लिख पाला ना आकाश पृथ्वी त्रिशूल आउ नाग एटा होछि तांगरो सक्सेसफुली जो सब इवेंट तांकु मिसाइल मैन ऑफ इंडिया नाम दबारे हेल्प करथला नाउ आमे जिबा डिफाइनिंग मोमेंट इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया नहीं इन 1998 एज द चीफ ऑफ द डीआरडीओ के थिले हमरा अब्दुल कलाम थिले चीफ ऑफ डीआरडीओ डॉक्टर कलाम सुपरवाइज द पोखरण टू न्यूक्लियर टेस्ट फॉर व्हिच ही हैड कैंप्ड कोठी कैंप्ड करथले से इन राजस्थान थर्ड डेजर्ट फॉर ओवर ए फोर्टनाइट द टेस्ट वॉज ह्यूजली सक्सेसफुल अकॉर्डिंग टू डॉक्टर कलाम इट वॉज अ डिफाइनिंग मोमेंट इन द हिस्ट्री ऑफ आवर कंट्री सम इयर्स आफ्टर द टेस्ट द मिसाइल मैन ऑफ इंडिया रिकलेक्टेड से पुणी पुनरावृत्ति करी मन पकड़ कौन ना टुडे आई रिमेम्बर द हॉट डे ऑफ 1998 एट पोखरण 53 डिग्री सेल्सियस When most of the world was sleeping, India's nuclear era emerged. See, कोई चंती जैसे बोले से 1998 रे as the chief of DRDO, Dr. Kalam कौन कर थे? Supervise कर थे पोखरण 2 रे जो आमरो nuclear test है बार थिला नहीं तेरा पुनी कोठी है बार थिला third desert desert पे पुनी कितने डिग्री कितने गर्म था ताहा तुम्हें जानी पड़ती हुआ एवं सही समय रे थिला से मने पकूं चंती जे सही समय रे 53 डिग्री सेंटीग्रेड आमर कौन आमर से तापमात्रा बढ़ी थिला एवं सही समय रे से सक्सेसफुली कौन कर थिले एटा आमर राजस्थान रे थर्ड डेजर्ट रे से माने सक्सेसफुल हिसाब रे से माने टेस्टिंग कर थिले नहीं सेटा को से मने पकाई छंती तापरे देखो एटा होची पिक्चर ऑफ दैट टेस्ट सही समय रो एठी तुम्हें देखी पड़ो अब्दुल कलाम से समय जो फोटो नि आई थला से तांका अब्दुल कलाम एठी छिड़ा आई छंदी तापरे हमें जानिबा अचीवमेंट्स ऑफ डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से कौन कौन अचीवमेंट्स नहीं डॉक्टर कलाम वाज अपॉइंटेड एज द चीफ साइंटिफिक एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर एंड द सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम जुलाई 1992 टू डिसेंबर 1999 ए समय रे से डॉक्टर कलाम अपॉइंटेड हेतले कौन चीफ साइंटिफिक एडवाइजर प्राइम मिनिस्टर का कौन चीफ साइंटिफिक एडवाइजर हिसाब रे से अपॉइंट हेतले एवं तांकर ये पीरियड केते दू केते थिला ना 1992 रु एटा मने रखिबो जुलाई 1992 रु थिला डिसेंबर 1999 फॉर हिज ग्रेटेस्ट कंट्रीब्यूशन जो अवदान टू द फील्ड ऑफ स्पेस डिफेंस एंड न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी ए तीन टी विभाग रे स्पेस प्रोग्राम डिफेंस सर्विस न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी रे से जो अवदान अतुलनीय अवदान दिस एमिनेंट साइंटिस्ट वाज ऑनर्ड सम्मान दिया सम्मान दिया विद द पद्म भूषण इन 1981 पद्म भूषण दिया 1981 रे द पद्म विभूषण 1990 रे एवं द नेशंस हाईएस्ट सिविलियन ऑनर
हाँ सबुठारु आम नेशन रो हाईएस्ट सिविलियन ऑनर जोटा की कोण अटे भारत रत्न अटे सेटा दिया इला 1997 रे एटा मने रखिबो बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दिस इज द पिक्चर ऑफ आवर इंडियास हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड भारत रत्न कंट्रीब्यूशन सर्विस अवदान एमिनेंट वेरी फेमस ख्याति संपन्न विख्यात कोई परिवा ऑनर्ड रेस्पेक्टेड माने तांकु सम्मानित कराई थला नाउ लास्ट इट वाज 27th जुलाई 2015 डॉक्टर कलाम वाज डिलीवरिंग ए लेक्चर इन सिलम सिलम रे से लेक्चर दबा समय रे ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ दिस लेक्चर ही कोलैप्स्ड ही वाज इमीडिएटली टेकन टू ए हॉस्पिटल से कौन बेहोस होते सही समय रे तांकु हॉस्पिटल इमीडिएटली तांकु हॉस्पिटल निहाइतला ही हैड सफर्ड ए मासिव कार्डियक अरेस्ट हिज डेथ वाज ए ग्रेट लॉस फॉर आवर कंट्री डॉक्टर अब्दुल कलाम विल बी एवर रिमेम्बर्ड फॉर हिज डेडिकेशन डिवोशन सेल्फलेस सर्विस टू द नेशन पर्टिकुलरली एज द मिसाइल मैन ऑफ इंडिया तांकर अवदान को आम के भूली पारिबा नाही स्पेशली एज अ मिसाइल मैन ऑफ इंडिया से सब क्षेत्र में कौन आम भारत को स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर पावर हो कि आमर सैटेलाइट लॉन्च करवा हो से सबुथिरे तांकर अवदान को आम के भूली पारिबा नाही एला तुम नो डाउन कही पार अर्थ गुड़ा दी कोलैप्स्ड बिकम सेंसलेस और इलनेस जो ये massive very serious cardiac arrest tumhe janicho seta kon when someone's heart stops temporarily or permanently jetule amar heart pumping koriya bond he jaye taku kuha jaye dedication dedication mane samarpan the hard work that somebody puts into a purpose tapre devotion great love and care selfless mane niswartha paro seva nai dear students इजिली मन रखापी से फ्लो चार्ट हिसाब से कहला ये आम इयर गुड़ाक मन रखापी तुम एम फ्लो चार्ट भाया करजिली मन रखिपार फर्स्ट इम्पोर्टाट इयर्स अफ इन डॉक्टर कलाम लाइफ कहीं कौन कौन अच्छी से बर्न ऑन 15th October 1931 ग्रेजुएटेड इन फिजिक्स 1954 कम्प्लीटेड एरोस्पेस इंजीनियरिंग इन 1960 ट्रांसफर फ्रॉम डीआरडीओ टू इसरो इन 1969 फर्स्ट रोहिणी सैटेलाइट सक्सेसफुली लॉन्च इन 1980 पोखरण टू न्यूक्लियर टेस्ट के 1998 रे डेथ ऑफ कलाम 27 जुलाई 2015 दिस वन टू रॉन्गली लिखा है 2015 हेला तमे एही भली भाबरे तमे डिवाइड करिकरी ताकु मने रखिबा पई इजी हेबो सो नाउ क्वेश्चन्स अ टाइम डियर स्टूडेंट्स भाबुछि सब मेस्टंग पई मु टिके भलावे रिवाइज कर देछि सोडा क मने रहि जाइथिबो एबे हमें डिस्कस करिबा क्वेश्चन आंसर गुडा क आर यू ऑलरेडी अच्छा फर्स्ट क्वेश्चन वेयर डिड कलाम बिगन हिज करियर एज ए ट्रेनी हिसाब रे से कोठी तंगर आरंभ करथिले कोठी जॉइन करथिले फर्स्ट ट्रेनी हिसाब रे के कहबो हु विल गिव द आंसर हॉल यस हॉल यस नॉट हॉल हां व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ यस यस दैट इज द राइट आंसर बट व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ हॉल ऑप्शन ए इज द राइट आंसर हिंदुस्तान एरोनॉटिक एल रे कोन हबो लिमिटेड वेरी गुड लिमिटेड हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड वेरी गुड हाल ता होजे फर्स्ट से हाल रे एज ए ट्रेनी जॉइन करथले नाही वेरी गुड समस्त मन रहला कलाम बिगन हिज करियर एट हाल फर्स्ट एज ए ट्रेनी Where did Dr. Kalam join as a scientist? As a scientist, कोटी join कर थले? Option उड़ा अच्छी देखो A B C D विचरो कोटा right answer है वो. As a scientist कोटी join कर थले? Option D.
The Defense Very Research good. Development Organization. Very good. Thank Very you, good. The Defense Research Development Organization. B option is the right one. Say, scientist hisabare sei thi first join korthile. Defense Research Development Organization. That short form kon ote? Ke koi paribo short form? What is the short form of that one? The Defense Research Development Organization ro short form kon abo? DRDO. DRDO. DRDO short form. Thank you, ma'am. Yes. When was Dr. Kalam transferred to ISRO? ISRO ko kebe transfer idle? First day, Koda option, go option? Option D. Option D. Yes. 90? Option D. Option D re kona chi? 69. Yes, 1969. Very good. 1969 re? Thank you, madam. ISRO ko transfer itle. Very good, sit down. Next. At ISRO, Dr. Kalam worked as the desk of India's first satellite launch vehicle, SLV-3. ISRO re, se jo kama korthile, se kona, ko hisab re? Like chief scientist, chief engineer, project director or project associate. Ko hisab re se kama korthile? Ko da right answer? Option? Option D. Or what is, option C re kona lekha hai chi? पूरा ऑप्शन ऑप्शन कहिबा संगे संगे तुम जो लिखाई थो से भी पढ़ो ताकि समस्ते सुनी पारे ना व्हाट इज द राइट वन टेल मी यस कह कह कौन हम ऑप्शन सी अच्छी एज अ वेरी गुड प्रोजेक्ट डायरेक्टर हिसाब से कम करते ना The purpose of SLV was to develop the DES. Amara SLV ra purpose taku ye koriba ra taku taiyari korba ra tara mukhya uddeshya kono thila? SLV ra kono hebo? Technology to launch satellite, device to launch satellite or methods to launch satellite, technology to make satellite. Kota hebo? Option A. Very good. Option A. Option A रे कौन लिखा है जी? Option A. हुआ? Option A is the right option answer. Option A. What is? Option A is the right answer, but what is written in that? Please read that one. Technology to launch satellite. Very good. Technology to launch satellite. Very good. Technology yeah. to launch. Satellite. Next, when was the first Rohini satellite successfully launched into the orbit? Kebe orbit ko successfully launch kara itla? Moshiya uda ko manero 1980. That is the very good. That is the option C. Nahi. Next, for how long did Dr. Kalam work in ISRO? ISRO re se kete samay dhari kamo korithile? Koda ba 15 years, 17 years, 19 or 21 years? Kete barsho? 19 years. Very good. 19 years, that is option C. Very good. से 19 वर्ष धरी 19 इयर्स धरी इसरो ठारे काम करथिले माने रखिबो नै व्हेयर डिड डॉक्टर कलाम वर्क आफ्टर ही लेफ्ट इसरो इसरो को छाडीला परे से कोठी काम करथिले पुरी से कोठी काम करथिले ओटा ब डीआरडीओ एमआईटी हाल और ही नेवर लेफ्ट इसरो कोठी डीआरडीओ वेरी गुड व्हाट इज द यस डीआरडीओ रे पुरी से काम करथिले Next, what did the success of the Integrated Missile Development Program lead to? ए जो हमारा Integrated Missile Development Program, हमारा जो initiate करा इसला, सेटा कोटा successful करवारे help करतला. कौन? Development of the Rohini satellite, development of 4 missiles, development of Agni missiles, or all of the above. कोटा हमारा right answer?
All of the above. Option A. Option? Option A. No. टिके चिंता करो. All of the above. All of the above. नहीं all of the above हब नहीं. Option A. Option A. नहीं option A हब नहीं. The success of integrated B, very good. Option B, development of four missiles. So, missiles run for a number of energy. Achha, manne rakhi wala? Akash, Prithvi? Manne padla? Trishul and Nag. After the huge success of the integrated missile development program, Dr. Kalam was called. Tanku kono kuhagala, kono achha diya gala? Option B, the missile man of India. Very good. The missile man of? Yes, the missile man of India. Nahin, option B, missile man of India. Amma pathara na gana, missile man of India ki nahi? अच्छा, which of the following is not a missile? ए जो नामा गुड़ा दिया है इसी से वित्रु missile कोटा नु हाँ? रोहिणी. पृथ्वी. रोहिणी. Yes. Yes. That is satellite launch vehicle होते हैं. इसे missile नु है ना ही? Very good. Which of the following is a missile? ए वित्रु कोटा missile होते हैं? नाग. Option D नाग. Yes, it is option D, Nag. That is the right answer. Very good. Next, when did the Pokhran 2 nuclear test happen? Pokhran 2 nuclear test, kebe hitla? Ila mane samaste, tumhe ei chapter ro line by line jemti hele mone rakhiya ko padibo. Sethi pai flow chart hisabre ho. Option C. ऑप्शन सी 1998 तेणु ए गुड़ाक तुम्हें मन रखा चेष्टा कर. वेरी गुड. व्हेयर डिड द पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट टेक प्लेस? कोठी अमर पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट होता? कोठी देख ऑप्शन गुड़ाक भल भाव देख एवं राइट ऑप्शन को तुम चूज कर. यस ऑप्शन बी. ऑप्शन बी थर्ड डेजर्ट. Option B is the right one, third desert ray. What according to Dr. Kalam was a defining moment in the nation of in our country? Defining moment eta ke bulechi kota defining moment thila amo country India pai. The success of Pokhran 2 nuclear test, success of Prithvi, Trishul, Akash and Nag missile, launching Rohini satellite into the orbit or all of the above. Quote a defining moment thila according to our Dr. APJ Abdul Kalam. Quote a thila defining moment. A option with through quote a right haba? Option B. Follow up re. Success of Prithvi, Trishul, Akash and Nag missile. सेइडा सेइ जिनसटा तांकु मिसाइल मैन ऑफ इंडिया आख्या देबारे तांकु हेल्प करथिला किंतु तांको अब्दुल कलाम को हिसाब रे डिफाइनिंग मोमेंट कोटा थिला. ऑप्शन बी. ऑप्शन ए हबो द सक्सेस ऑफ पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट. जो पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट कराइतला सेइत्रो जो सक्सेस से माने पाइथिले सेइटा डिफाइनिंग मोमेंट थिला. मो तुमको आउ थरे टिके सेटा को ये कर दोची रिवाइज कर दोची. अच्छा मु सेटा पुनी रिवाइज कर देबी से जिनसटा डिफाइनिंग मोमेंट हला अकॉर्डिंग टू डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कोनो थिला सेटा तो मटी के डाउट रही छी बदे. व्हेन वाज डॉक्टर कलाम अपॉइंटेड एज द चीफ साइंटिस्ट एडवाइजर टू द पीएम एंड द सेक्रेटरी ऑफ डीआरडीओ? डेट गुडा मने रखबो कहितली केते बेले से डॉक्टर कलाम को अपॉइंट करा आइथला एज ए ऑप्शन ए जुलाई 1992 दिसंबर 1998 99 यस 99 ए ऑप्शन ए राइट नहीं मन रखिबो. व्हिच इज द हाईएस्ट सिविलियन ऑनर इन इंडिया? अमरो सबुठारु हाईएस्ट सिविलियन ऑनर कोटा अटे इंडिया रे मु पिक्चर भी देखाई दिली तुम मानकू. यस भारत रत्न नहीं
Option D. Very good. Then, what was Dr. Kalam doing at the time of his death? Tankaro mrutyu jetule heitla sei samare se kon korthile? Option 4ta option bitru kouta right one? Option A. Delivering a lecture at Silong. Se kouti lecture doutile? Silong thare nai? Very good. Next, what was the cause of Dr. Kalam's death? Kouta causes or table? Option B. Option B रे कौन लिखा है जी? Option B. Yes, option B is the right one. But कौन लिखा है जी? Option B रे? Yes, कर दिया करेस नहीं. Very good. For what will Dr. Kalam be remembered forever? कौन पाई तंकु आमे सब दिनों पाई से आमा गोने रे मनेरो ये चुनी कौन पाई? His dedication towards his work. His devotion for the country, his selfless service for the nation, or all of the above? Kouta above? All of the above. All of the above. Very good. All of the above. All of the? Yes, yes, right one. Say, dedicated thile se ei sabuta tankaro karjo ko define korchi se tenu all of the above is the right one. So, now ebe tike लॉन्ग क्वेश्चन डिस्कस करिबा हाउ डिड डॉक्टर कलाम्स कैरियर स्टार्ट केमती कैरियर स्टार्ट करथिले कलाम स्टार्टेड हिज कैरियर एज ए ट्रेनी मन रखिबो एटा फर्स्ट से स्टार्ट करथिले कोडु हाल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड रे स्टार्ट करथिले जोटा कि अछि बेंगलोर रे हिज कैरियर एज ए साइंटिस्ट बिगन एट द डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन डीआरडीओ रे तापरे से एज ए साइंटिस्ट ज्वाइन करथिले डीआरडीओ रे फ्रॉम देयर ही वाज ट्रांसफर टू इसरो तापरे अगेन से ट्रांसफर होइथिले इसरो को द इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इन 1969 एंड वर्कड एज ए प्रोजेक्ट डायरेक्टर ऑफ इंडिया फर्स्ट सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल नहीं करियर एमती भावे करियर स्टार्ट होता जोटा क्वेश्चन रे मागी थिबो तुम्हें चेष्टा करिबो सी जिनसटा केवल लिखिबा पई नै अननेसेसरी तुम्हें अन्य जिनस उडा लिखिबो नाही. नेक्स्ट क्वेश्चन होची राइट अबाउट एन अचीवमेंट्स ऑफ डॉक्टर कलाम एट इसरो तांकर अचीवमेंट्स विषय रे लिखिबा पई कहले तुम्हें कोन लिखिबो कलाम वाज ट्रांसफर टू इसरो फ्रॉम डीआरडीओ इन 1969 देयर ही वर्क एज द प्रोजेक्ट Director of India's first launch vehicle SLV-3 under his direct guidance and supervision the first Rohini satellite was successfully launched into the orbit kodi in 1980 isro re nai eura isro re se kon kon sab karthile ei sab jinsa tume lekhibo lekhiniya jo mane note down kariba pai chaucho note down kariniya तापरे आसला हमर कोनो व्हाट डिड कलाम डू आफ्टर रिटर्निंग टू डीआरडीओ फ्रॉम इसरो जेतेबेले से इसरो रु पुनी डीआरडीओ को आसिले से कोनो कले आफ्टर रिटर्निंग टू डीआरडीओ कलाम हेडेड द कंट्रीज इंटीग्रेटेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम जारो की शॉर्ट फॉर्म होची IDMDP सेठी से कोन करते से प्रोग्राम रे से हेड हेतिले तापरे हियर He had a leading role in India's missiles and nuclear weapons development program. The success of this program, heading to the development of कौन-कौन से तापरे development है इसला हमारा four missiles से उड़ा मने रखिवा पृथ्वी, त्रिशूल, आकाश और नाग ये missiles उड़ा कर development करतले brought immense popularity. तांको बहुत मात्रा रे ये जिस वा तांको बहुत मात्रा रे कौन-कौन दे थला popular मैंने विख्यात कर दे थला एवं He had also supervised करतले पोखरण 2 nuclear test केबे करतले 1998 रे एटा मने रखिबो as a chief of the DRDO एउडा तुमे प्रैक्टिस करिबो नले तुमे क्वेश्चन लेखिनियो एवं सेटा रो आंसर लेखिके तुमे टीचर को देखेबो नै. नेक्स्ट व्हाट वाज कलाम्स कंट्रीब्यूशन इन पोखरण 2 nuclear test पोखरण 2 nuclear test रे तांगरो कंट्रीब्यूशन करथला कलाम वाज द चीफ ऑफ डीआरडीओ ड्यूरिंग द पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट इन 1998 बारंबार हमर से इयर्स गुडा आसुची तेनु तुमको इजीली मने रखे इजी हबो सेटा बारंबार सुनिगिरी काईकिना हम बारंबार कहे तुमको क्लास रे प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट नहीं एज द चीफ ऑफ द डीआरडीओ कलाम हैड सुपरवाइज्ड
the test which was a huge success jo test se kori thile koti third desert re thiba pokhran thare nai sethi jo se mane kori thile test seta successful itla he had camped in the third desert of rajasthan for over a fortnight to supervise the work ei sabu kaam se sethi kori thile nai sethi kete tapo matra thila 53 degree centigrade nai what are the major positions held by Dr. Kalam major positions Dr. Kalam kono kono se koko position se held karthile following are the ame enti taku no point hisabre madhyo kari pariba lekhi pariba kon kono se head hisabre karthile na amara project director of India's first satellite launch vehicle at ISRO re project director hisabre se kaam karthile tapre से करथले हेडेड द कंट्रीज इंटीग्रेटेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम एट डीआरडीओ तापरे असा चीफ ऑफ डीआरडीओ मध्ये थिले तापरे साइंटिफिक एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया एंड द सेक्रेटरी ऑफ डीआरडीओ फ्रॉम सेक्रेटरी ऑफ डीआरडीओ केते रु केते जुलाई 1992 एटा क्वेश्चन रे भी डिस्कस थला तापरे डिसेंबर 1999 ने नै आ तापरे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रहिथले केबे टू केते पर्यंत 2002 टू 2007 मन रख कहीं लाइन बाय लाइन चैप्टर बारंबार रिपीट कर बहुत इम्पोर्टेंट अटे हाउ डिड डॉक्टर कलाम गेट द नेम द मिसाइल मैन ऑफ इंडिया दिस वन इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर से मिसाइल मैन ऑफ इंडिया केमती आख्या पाइले डॉक्टर कलाम हेडेड एक क्वेश्चन टा तुम्हें लिखी नियो तुम्हें लिखी की जमती है तुम मैडम मान को देखेब टीचर मान को देखेब डॉक्टर कलाम हेडेड द कंट्रीज इंटीग्रेटेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम एट डीआरडीओ नहीं तापरे ड्यूरिंग हिज टेन्योर ही टुक ए लीडिंग रोल इन द डेवलपमेंट ऑफ इंडिया मिसाइल्स तापरे से लीडिंग रोल नहीं थे मिसाइल्स रो डेवलपमेंट पाई एवं ऑल्सो कार पाई ना न्यूक्लियर वेपन्स नहीं वेपन्स माने तापरे अस्त्रशस्त्र न्यूक्लियर अस्त्रशस्त्र तयारी रे मध्य से हेड भाव रे काम करथिले दिस सक्सेसफुल प्रोग्राम प्रोड्यूस फोर मिसाइल्स ये करथिले हेल्प करथिले डेवलपमेंट पई कोन कोन सेटा ना पृथ्वी त्रिशूल आकाश एंड नाग ए सब पिक्चर में मु तुमको देखाई छी दिस मेड ऑल दिस एक्टिविटीज मेड हिम एक्सट्रीमली पॉपुलर गिविंग हिम द नेम ऑफ द मिसाइल मैन ऑफ इंडिया नहीं तापरे आसला व्हाट आर द मेजर अचीवमेंट तंगर मेजर अचीवमेंट कोन थिला ऑफ डॉक्टर कलाम सक्सेसफुल डेवलपमेंट ऑफ SLV-3 एंड लॉन्च ऑफ इंडियास फर्स्ट रोहिणी सैटेलाइट डेवलपमेंट ऑफ पृथ्वी त्रिशूल आकाश एंड नाग मिसाइल्स सक्सेस ऑफ कोन पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट are some of the major achievements of Dr. Kalam. He was also honored with many awards. Tanku bahut awards dwara sammanita madhya karaitla. Kono kono including the Bharat Ratna jota ki amara highest civilian honor ati for his contribution to the field of space defense and nuclear technology. Nai nuclear defense pai tapre amara nuclear technology pai ei sabu re tankar abdan bahut gurutwapurna thila tenu tanku कौन भारत रत्न अवार्ड दिया जाए थी ना तो ये स्टूडेंट्स मोर आशा समस्ते चैप्टर टा को पूरा मन रही थी एवं मुझे तुमको फ्लो चार्ट हिसाब से कही हिसाब से तुम से गुड़ाक मन रखीद ताकि से गुड़ाक इजिली तुम तुम पॉइंट गुड़ाक मन रखा तुमको इजी हम नेक्स्ट तुमको आउटे तुमरो पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट डिफाइनिंग मोमेंट सेटा तुम टिके डाउट रही जाऊला सेटा टिके डिस्कस कर दबा दिस इज द पिक्चर ऑफ भारत रत्न नहीं देख पोखरण 2 अमर पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट जो कराइतला तारो पिक्चर डिफाइनिंग मोमेंट इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया अकॉर्डिंग टू डॉक्टर कलाम देख आउटे मु रीड आउट कर दछि तापरे एक्सप्लेन कर देवी इन 1998 एज द चीफ ऑफ द डीआरडीओ डीआरडीओ रे चीफ हिसाब रे डॉक्टर कलाम सुपरवाइज करथिले द पोखरण 2 न्यूक्लियर टेस्ट पोखरण 2 रे जो न्यूक्लियर टेस्ट हेतला ताकु से सुपरवाइज करथिले निरीक्षण करथिले विथ ही हैड कैंप्ड इन राजस्थान राजस्थान रे जोटा कैंप कराइतला कोटी ना थर्ड डेजर्ट रे
for over a fortnight. The test was hugely successful. सेटा जो successful मध्य हुई थी ला. According to Dr. Kalam, a line दा देखो. According to Dr. Kalam, it was a defining moment. ए जो पोखरण टू टेस्ट कराई थी ला न्यूक्लियर टेस्ट थर्ड डेजर्ट रे. सेटा पुनी कितने 53 डिग्री सेंटीग्रेड रे. सेटा हो ची अकॉर्डिंग टू डॉक्टर कलाम डिफाइनिंग मोमेंट बुझे ला. आउ जो तुम्हें जो फोर मिसाइल डेवलपमेंट जो है थला सेथी पाई तांको आख्या दिया गला मिसाइल मैन ऑफ इंडिया. किंतु अकॉर्डिंग टू डॉक्टर कलाम डिफाइनिंग मोमेंट हो ची एटा हला जेटा कि तुम्हें भूल आंसर देख लो सेथी मैं मु आउ थरे ताको रिपीट कर दूची इन द हिस्ट्री ऑफ सम इयर्स आफ्टर द टेस्ट. से टेस्ट सला परे केते इयर्स परे मिसाइल मैन ऑफ इंडिया माने हमर अब्दुल कलाम से रिकलेक्ट माने पकेथिले ताको आथरे टुडे आई रिमेंबर द हॉट डे ऑफ 1998 एट पोखरण 53 डिग्री सेंटीग्रेड व्हेन मोस्ट ऑफ द वर्ल्ड वाज स्लीपिंग इंडियास न्यूक्लियर एरा नमस हमर न्यूक्लियर एरा माने जो नुआ इतिहास सेटा रचना कराइथला हमर न्यूक्लियर दुनिया रे नाही तेनु एटा होछि तांको पई डिफाइनिंग मोमेंट. आई थिंक यू understood this word hala difference kono se missiles pai tanku missile man of india ko hala kintu according to Kalam this one is the amara defining moment. So dear students, I request you every time I suggest you to read practice every each and every difficult word repeatedly. Okay, our collector also said to our class 10 students that practice makes a man perfect. Jatki, this is the foreign language, but this is the language which we have to learn. Ame jiku jemti hele sikhiwa ko amaku padibo. Tenu tame tathu durei na jai taku barambar abhyas karo ebong sei skills gudako tume nijo bhitare develop karo jemti ki tomo enti practice karo etki practice karo jemti ki tomko au doro lagibo नहीं बारंबार पढ़ो थोड़े पढ़ लो दिथर पढ़ लो नयला पांच थर दस थर जितकी ही पढ़ चुके तुम्हें ताकू रीडिंग करो जितकी रीडिंग करिबो रीडिंग हैबिट रखिबो लाइब्रेरी रे जाइकरी तुम्हें इंग्लिश छोटो छोटो बहुत बढ़िया स्टोरी बही अच्छी छोटो छोटो सेगुड़ा को पढ़ो गोटे डिक्शनरी मेंटेन करो जो जो हार्ड वर्ड्स अच्छी दिन के जितकीटा पढ़िल सेटा को लेख तार अर्थ लेख एवं नहले टीचर को पचारो एवं सेटा को तुम्हें प्रैक्टिस करो जितकी तुम्हें रीडिंग करिबो ताहले तुम्हारो ग्रामर रूल्स मने रखिया को पड़िबो नै बुझियला जितकी रीडिंग करिबो सेटा तुम आपे आपे तुम्हे ग्रामर रूल्स गुडा को मध्य तुम्हारो प्रैक्टिस हे जीवो जेने आमे ओडिया रे कथा लागिला बेले आमे कोनोसी रूल फॉलो करछु कि आमे पहला आमे फ्लुएंटली कथा लागि परछु सेमती नमे जितकी प्रैक्टिस करिबो तुम्हारो फ्लुएंसी सेतिकी आसीबो. सो डियर स्टूडेंट्स थैंक यू फॉर लिसनिंग टू मी.